वेलकम टू माय न्यू व्लॉग में आपका स्वागत है। और आज पता नहीं क्या हो गया है, ये मेरा होम थिएटर है चलते चलते बंद हो गया है और इसमें वॉइस नहीं आ रही है। तो हम इसको चेक करवाने के लिए शॉप पर ले जा रहे हैं जहाँ से हमने ख़रीदा था, उसका ओनर से, जहाँ पर वहाँ पर 12 महीने की गारंटी है। तो हम वहाँ पर जाएंगे और उनसे बोलेंगे क्या क्या वो बोलते हैं और क्या क्या इसमें प्रॉब्लम निकलती है। तो हम हमारे वीडियो के व्लॉग के माध्यम से हम आपको शूट करके सारा बताएंगे। और हमने बाइक निकाल ली है और हम जा रहे हैं। जब तक आप हमारे यहाँ के गांव की और सिटी के बीच जो नज़ारे हैं वो हम दिखा रहे हैं आपको। ये देख सकते हो हरियाली, और ये बहुत कुछ अच्छी अच्छी जगह है और अच्छी अच्छी चीज़ें हैं देखने के लिए। तो आप हमारे व्लॉग में एंजॉय कीजिए और वॉच कीजिए। थैंक यू सो मच। और ऐसे ही देखते रहिए। और ये बाइक पे हमने डाल दिया है और इसको लेके जा रहे हैं, आप देख सकते हो। और पता नहीं है वो क्या क्या बताएंगे, क्योंकि हमने शॉप ओनर का वीडियो नहीं शूट किया है, क्योंकि उसने मना कर दिया था शॉप ओनर ने कि हमारा वीडियो नहीं बना सकते हो। तो ठीक है, हमने नहीं बनाया। और ये आप देख सकते हो, पता नहीं इसको भी क्या हो गया है, चलते चलते ये भी बंद हो गया है। तो हमारे वीडियो व्लॉग के माध्यम से हम आपको बता रहे हैं। बाकी हमारे पेज पे न्यू हो तो हमारे पेज को फॉलो, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और देखते हैं क्या क्या प्रॉब्लम होती है। और हमने इसको देखा और जो उसका ओनर था उसने देखा और बताया कि इसमें 450 रुपये का खर्चा है। तो मैंने बोला आपने गारंटी ली है, तो गारंटी में कौन से पैसे लगते हैं? तो वो बोल रहे हैं सर्विस चार्ज के पैसे नहीं लगेंगे, जो भी इसमें पार्ट्स लगेंगे उसके पैसे। ये हाईवे से हम वापस घर की ओर रवाना हो गए। तो हमने 450 उसको पे कर दिए थे और इसको ले जा रहे हैं वापस घर पे। और इसको इतना ही व्लॉग था हमारा। और नए नए व्लॉग देखने के लिए हमारे पेज को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और एंजॉय कीजिए हमारे व्लॉग को। हाल फिलहाल तो ऐसे ही मैं कंटेंट डाल रहा हूँ, बाकी जैसे जैसे आपको पसंद आ रहा है वैसे वैसे